लगा गौर कर गौर गौर कर गौर और कुछ से मैं तेरे हो गया हूँ गौर। साइड हट दूर हट छोड़ मेरा रास्ता और कुछ से मेरा महंगा है नाश्ता और कुछ से मेरे सिर पे बाप करने दे मुझे पश्चाताप। पड़ गया ढीला मेरे प्यार का बुखार रसोई में जा और जल्दी से ला थाली में धर मेरे मूली का अचार थोड़ी थाली में धर मेरे मूली का अचार और सुन टिंडे का भी ले आना। ओए दूर फिटे मुँह तेरे या रा Yeah, it's a dog vibe.